जय जय श्री सीताराम मित्रों, जय जय श्री राधे। आज आपको दिखाता हूँ ये नील गाय और उसका देखो, उसका बच्चा जो है दूध पी रहा है, नील गाय, और ये इसका मेल है। ये बच्चा दूध पी रहा है नील गाय का। दो बच्चे यहाँ साइड में भी हैं।